क्या आपने कभी सोचा है बिजली पहले चमकती है लेकिन उसकी आवाज बाद में क्यों आती है? असल में प्रकाश यानी लाइट की स्पीड बहुत ज्यादा तेज होती है, इतनी तेज कि बिजली की चमक हमारी आंखों तक तुरंत पहुंच जाती है। लेकिन गरज की आवाज साउंड के रूप में हवा में सफर करती है और साउंड की स्पीड लाइट से बहुत कम होती है, इसीलिए पहले हमें बिजली चमकती हुई दिखाई देती है और कुछ सेकंड बाद गर्र की आवाज सुनाई देती है। अब जब भी बिजली चमके तो समझ जाना साइंस अपना कमाल दिखा रहा है। ऐसी ही मजेदार साइंस फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।